अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाउ एवरीवन कैन सी द स्क्रीन? यस। क्या सो बेटा टुडे इन दिस क्लास वी विल डू द रेसिटेशन ऑफ सूरह नास अगेन एंड वी विल लर्न अबाउट इट्स तफसीर I mean about its description, okay? So now I'm going to take a start. All you have to do is to repeat after me. Don't start recitation before me or with me, okay? You have to recite just after me, okay? Now we are starting. A'udhu billahi. Min ash-shaytan ir-rajim. Bismillah. Ir-Rahim. क्या लग गया सर इसका? जी बेटे ये देखिए कि पीछे कोई बात कर रहा है। मैं आई मेहरबानी तेरे को डिस्टर्ब कर रहे हैं क्लास, इसको ले जाओ बाहर। Now, قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله من شر Tell me. टीचर आपकी आवाज बहुत कट कट के आ रही है। टीचर मुझे आपकी आवाज डबल आ रही है, डबल। हाँ मुझे भी एलियंस की तरह। Now my Bismillah. Ir-Rahman.
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Now, Zainab, it's your turn. Zainab, it's your turn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा
Yes, yes, I'm done. Yes. Okay, now, okay, now Wafa, can you hear me? Yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم See if you can hear me. Yes. Give it a start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Very good. Very good. Now, Ahmed, can you hear me? No? Okay, now, Anshra, can you hear me? Anshra. Yeah, okay, better take a start. Can you see the screen? Keep your mic close to you. Who's a billionaire? Bismillah. قل أعوذ برب الناس من الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. Yes. Anshra. I think she has some connection issue. Okay. Now after the recitation of this sura, I am going to tell you about it. Teacher, can I wait for a minute? I am asking you about now my voice is clear. Yes. Now I am going to tell you its tafsir. मतलब ये कि क्या वजह है कि अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल की है, सही? The basic reason behind this is कि एक मर्तबा इस तरह हुआ कि so now we are going towards and starting its tafsir, okay? क्या वजह हुई कि अल्लाह ताला ने सूरह नास नाजिल फरमाई? अच्छा, आपको ये बात बताऊंगी कि अक्सर जब हम सूरतें पढ़ते हैं तो सूरह नास और सूरह फलक जो है वो एक पेयर, एक कपल है सूरतों का जो हम साथ पढ़ते हैं, तो वजह यही है कि ये जो सूरह हैं अल्लाह ताला ने जो नाजिल फरमाई हैं, तो
तो ये एक साथ नाजिल हुई थी और उन दोनों की नाजिल होने की वजह भी सेम ही है। तो वजह क्या है कि एक मरतबा इस तरह हुआ था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डू यू नो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से प्रॉफिट थे, फर्स्ट प्रॉफिट और लास्ट प्रॉफिट? लास्ट प्रॉफिट। और हम भी क्या है, उन्हीं की उम्मत है। स्टॉप प्लेइंग विद द स्क्रीन, कोई मुझे ड्राइंग करता हुआ देखिए। सो इसका रीजन क्या हुआ था, एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एवरीवन कैन हियर माय वॉइस? नो? Hello? Now everyone can hear my voice? Hello? Yes, Baji? Yes? हमारे घर फ्लैट पे आने। I'm asking something. Everyone can hear my voice? फ्लैट पे आने। Yes, teacher. Yes, yes, very good. तो हम कहाँ थे? What is the reason behind screen sharing? लास्ट क्यों नाजिल हुई? तो और ये एक चीज याद रखनी कि ये जो सूरा है, सूरह नास कुरान पाक के जो सबसे लास्ट पारा है, विच पारा इज दिस? या 30 पारा, इट्स नेम इज अम्मा पारा। सो तो इसके जो सबसे लास्ट सूरत क्या है, ये सूरह नास। और सूरह मैंने आपको बताया था एक कपल है सूरास का, ये सही। तो ये दोनों सूरतों का जो नाजिल होने का रीजन क्या है, बिल्कुल एक ही है, वो इस तरह की एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी, क्या कौन था, एक यहूदी, उसका नाम क्या था, लबीद बिन आसम। उसका नेम क्या था, लबीद बिन आसम। Can anyone repeat the name? Nasa. उसका नाम क्या था, लबीद बिन आसम। लबीद बिन आसम, उस यहूदी ने जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करवा दिया। तो जादू के असर से ये हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात आप याद, मुझे पूरा तर्जुमा आता है। एक बात याद रखें कि जब भी हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनेंगे तो हमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ओके? सही। तो जादू के असर से ये हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार रहने लग गए। आप जो भी काम करते थे वो भूल जाते थे, अपनी जितनी भी एक्टिविटीज, आपको नहीं पता चल रहा कि मैं ये काम मैंने कर लिया है या मैंने काम नहीं किया, यानी उनकी मेमोरी पर इस चीज का असर पड़ा था। इस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार पड़ने शुरू हो गए। इस पर अल्लाह ताला ने जो है वो फरिश्तों को नाजिल फरमाया और उन फरिश्तों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बताया कि एक यहूदी है जिसने आप पर जादू करवाया है, और जादू जिस चीज में करवाया है वो क्या है, एक कुआं है, वहां पर वो चीज उन्होंने क्या है, दफन कर दी है। जैसे हम जमीन में कोई चीज गड़ा खोद के अंदर डालते हैं, तरीके से उन्होंने क्या किया, कुएं में दफन कर दी है। एग्जैक्टली, कुएं में जो है उन्होंने वो चीज जादू कर वो चीज दफन कर दी। तो फरिश्तों ने आकर जो है वो जगह का बताया कि इस जगह पर ये वो जादू वाली चीज है। तो जिस जैसे ही आप, और उसी वक्त क्या है, सूर्य नास और सूर्य फलक, ये बात आपको याद रखनी कि सूर्य नास और सूर्य फलक इनको जब हम कंबाइन करते हैं तो टोटल 11 आयात बन जाती है हमारी, सही। तो वो जो जादू की हुई चीज है, कितने बन गए, 11 आयात बन जाती है टोटल, सही। तो जो वो जादू की हुई चीज थी उस पर भी 11 क्या थी, नॉर्स थी। तो अल्लाह ताला ने ये हुक्म फरमाया कि जिस तरीके से आप आहिस्ता आहिस्ता सूरतों की वो आयात पढ़ते रहेंगे, तो उस तरीके से क्या है, वो आहिस्ता आहिस्ता सारी गिरह वो जो नॉर्स हैं वो खुलती जाएंगी। तो यही हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आयतों को जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते गए, सारी गिरह खुलती गई। और जैसे ही वो गिरह खुलती गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर से जादू का असर खत्म हो गया और आपको जो बीमार आप रहने लग गए थे वो क्या है, बीमारी भी खत्म हो गई।
तो क्या है, अगर जैसे एक होता है ना कि हम अपनी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए विटामिन ले रहे हैं, प्रोटीन ले रहे हैं, कुछ अलग अलग चीजें हम लेते हैं अपने बॉडी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो ये क्या है, ये भी हमारी हिफाजत के लिए दोनों सूखते हैं। जब हमें होता है ना कि अभी किसी का डर है या हम कहीं बाहर जा रहे हैं, तो क्या ये दोनों सूखते हैं हम अपने ऊपर पढ़कर दम कर लें। और एक जो बहुत सारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं, उनमें से एक ये भी है कि जब हम सोने के लिए लेटते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे कि सूरह नास और सूरह फलक पढ़कर अपने हाथों पर दम करते थे, यानी हम पढ़ें दोनों सूरतों को और अपने हाथों पर फूंकें उससे, सही, और फिर उसको पूरे अपने जिस्म पर फेर लें, सही। तो ये एक ऐसी प्रोटेक्शन है जो अल्लाह ताला की तरफ से दी गई है। असल चीज क्या होती है, हमें यकीन से करना है, यकीन से जब हम कोई चीज पढ़ते हैं तो फिर उस चीज का असर भी होता है। जैसे लाइक हमें बिलीव होता है कि हम एग्जाम के लिए जा रहे हैं तो हम क्या है अम्मी से कहते हैं, अपनी मदर से, अम्मी आप मेरी दुआ कीजिएगा, क्योंकि हमें होता है कि यार जो मदर दुआ करेंगी, अम्मी जो दुआ करेंगी वो क्या है, वो दिल से क्या क्लास में लर्न फाइव मिनट्स आर लेफ्ट, खत्म हो गई टीचर, 5 o'clock हो रहा है। यस मैम, क्लास स्टार्टेड, यस टीचर, क्लास स्टार्टेड एट 4:35। यस टीचर, 5 जमीर, जमीर नेक्स्ट क्लास कौन सी है? नेक्स्ट क्लास है टीचर, यस मैम, ओके टीचर, या मिस फायका की है। Okay, so now I am ending our class. Thank you so much, everyone. Go and join your next class. Love it. Love it, everyone. Love it.